जहाँ 3 साल चलने वहाँ चलना ही साल है। तो अल्लाह ताला उनको हिदायत दे पेट्रोल पंपों वालों। दोस्तों ये सिविक 2005 का जो फ्यूल एवरेज का मसला था, इसके हेड का मसला था, इस गाड़ी में मिस फायर का मसला था। तो अब इसका हेड खोला है और इसके ये वाल लीक है, तो अब इसके हेड के वाल बनवाते हैं। और क्योंकि जब तक हेड का काम नहीं होगा ये गाड़ी कभी एवरेज नहीं देगी, तो ये हेड खोल लिया हमने और इसका हेड हम बेचते हैं तैयार करने के लिए, और तैयार के बाद की फिर आपको वीडियो दिखाते हैं। दोस्तों ये हेड आ गया है, तैयार हो गया, आ गया है। तो ये गाड़ी मिस फायर नहीं छोड़ रही थी, जिसकी वजह से ये गाड़ी फ्यूल एवरेज नहीं उठा रही।